हेलो गाइस। हमार दिमाग खराब तो हम खेले आए फ्री फायर और ये हमका दिमाग खराब नहीं कि हम तोड़ दे गाइस पकड़ के। अरे के भाई खिसियान भी लीजिए इसे हमरे पीछे आए हमका तोड़ दे। तो गाइस दिमाग तो हमार हियाँ इनसे खुरूर होई क्या। तो इनके हम हियाँ इनसे पिलरी काटे आवत ही इनका हियाँ तबड़ाए के मारब गाइस। हमार टीम मेंबर कैसे खेला था गाइस। एक देखा था छुपा अरे मार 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 अरे छुपा था ये का गुट्टी गिने आए बा काई गाइस। गुट्टी गिने और ये चाक से मारे गाइस इनका एक लुथार के मारा लास्ट राउंड में गाइस। तो आई ना एक राउंड और देखा जाए गाइस। तो एक राउंड और मजा लेने के लिए हम उतर पड़े न एक राउंड के लिए और इनके हम इनसे ठाए और हमका फाए से मार दे गाइस। हम बच के पट्टी उट्टी मारा हम लगावा तनी गाइस। इनका तो हम बताओ गाइस गोली इनकी हम ऊपा मारब गाइस। इन तो हमसे नोपा मार दे हैं इनसे तो हम टिक ना पावत ही। अब तो का हुई राउंड के हम खेल नहीं पावत ही और कोनो खेल नहीं पावत बा। तो ये राउंड के जीता है के संभाली गांव की जिम्मेदारी। सरपंच जी तो चल दिए तो गाइस अब जिम्मेदारी हम संभालेंगे और अब हम कवर सबको कवर में भेजेंगे और संभालने की जिम्मेदारी हमारी है बारी। तो हम चल दिए यहाँ रेलगाड़ी बन के और यहाँ लिया कवर सबको भेजने का ठिकाना। और अपने भाई को कहा यहीं खड़ा रहे भे तू मैं आ रहा हूँ। और अपने बुआ के लौंडे के साथ मैं चल दिया गेम प्ले करने और वो साला हो गया नॉक। तो हमारा हुआ दिमाग काक और हमने चट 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 और चट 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 एक को ठेला और दूसरी की ओर चलने की बढ़ाई कर दी। चढ़ाई के साथ चट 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 हुआ ठेल के मैच के बोया कैली गाइस। सेकेंड राउंड गाइस हवा में हवाई बादल में दीवाई म्यूजिक बैकग्राउंड वाव मेनू सपन कटाऊं टांग वट टाऊ। तो हम चल दिए हैं अब अपने आराम से। तो गाइस मैं यहाँ हथियार नहीं उठाऊंगा फरसा लेके चलूंगा। जो सामने आया फरसा से मारूंगा। पर गाइस सब अपने आप ना खोए गाइस ना हम कोनो के मारे ना हमार बंदा। तो अब गाइस बंदा पे बंदा देखा बसंदा सलमान की खान बाबू शोरना और भैया कल सीएसके के ठेले भी तो जितावा ही हमारा पड़ाक से खोपड़ा टूट गली की तब हुई भज का। और एक रिवाइव कोनो तय के किल कोनो दूसर मार लेन और साला हम यहाँ दिमाग कमा खराब। तो हम धक्का टिकी खड़े हैं। तो अब सरपंच जी ने पूरी जिम्मेदारी उठा लिए हैं। तो अब हम खेलने के विचार हैं चारों प्लेयर को। तो गाइस चारों प्लेयर को अगर हमने मार दिया ना तो आप सबको चैनल्स को लाइक करना होगा। तो हम बीचों बीच में आए कि हमें सब प्लेयर देखें और एक 150 डैमेज देख दिया और एक की खोपड़ी तोड़ी इसकी ये बहुत मार रहा था एक गाँठ तोड़ दिया और इनका भी तोड़ दिए। और इन साले को देखा छुपा है ली बेटा ढक्का टिकी ढा ढा ढा। तो गाइस आप सब चैनल्स को लाइक करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन नोटिफिकेशन दबाएं। जय श्री राम।